What is your passing criterias and how the, your CGPA is calculated? Okay, and how the class is allotted to you? Either you are belongs to first class, distinctions, higher second class or pass class or fail or ATKT students. So all these things we had covered in last lecture. Now from today's, we will start our semi-subject syllabus. Okay, our subject is systems in mechanical engineering. Subject code is 102003. Okay, now our unit number first is introduction of energy sources and its conversion. Okay, now aap koi bata sakta hai ki is unit mein hum kya sikhne wale hain? Any guess? Yes, its name indicates itself is energy which we use in our daily lives. Okay, then yeah. Next, sir, types of energies. Yeah, okay, then various methods used to convert the energy sources. Yeah, okay, so in this unit we are going to learn what is mean by the energy, then different type of energy sources and how that energy sources we are going to convert into the another form of energy, it means in the electrical form. Okay, we have different type of energies, so how we are utilizing that energy to convert it into the electrical form. It means simply we are going to learn here what power plants and some devices which are used in the power plants. Because of only that devices we are converting the energy from one source to the another form. Okay, so let's see next. The course objective, मतलब ये unit पढ़ने का objective क्या है? Here we can identify the sources of energy and their convergence. Then course outcome, मतलब ये unit पढ़ने के बाद हम क्या कर सकते हैं? We can easily describe and compare what energy conversion of energy from renewable and non-renewable energy sources. मतलब उस energy source से हम किस तरह से क्या कर सकते हैं? Energy जो है वो हमारी convert कर सकते हैं. ये हम यहाँ पे सीखने वाले हैं. सो सिलेबस में देखिए एनर्जी सोर्सेस कौन से हैं. फर्स्ट वन इज द थर्मल एनर्जी आप सभी को पता है. देन हाइड्रो पावर एनर्जी जो वाटर से यूज की जाती है वो. न्यूक्लियर एनर्जी, ओके, जो आपके न्यूक्लियर्स रहते हैं, न्यूक्लियर एलिमेंट्स, उससे जो एनर्जी लेते हैं उसको हम इलेक्ट्रिसिटी में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो यहाँ पे देखेंगे. सोलर एनर्जी आप सबको मालूम है. जियो थर्मल एनर्जी, ओके, नाउ व्हाट इज द जियो थर्मल एनर्जी? Its name indicates itself, meaning it's geothermal. Yeah. Can anybody tell what is meant by the geothermal energy? Yes. किसी को पता है? Okay. Geothermal energy means what? Ki all of you know, as we move downwards in the earth, so there is more heat. Okay, so वहाँ पे क्या रहेंगे आपके hot water ponds रहेंगे. So उनका use हम क्या करते हैं? Electricity convert करने में करते हैं. उससे हम electricity क्या करते हैं? Produce करते हैं. So उसको हम क्या बोलेंगे? Geothermal energy. जैसे जैसे हम नीचे नीचे जाएंगे जमीन के अंदर अंदर, वैसे वैसे आपको क्या हो जाएगा? हॉट पॉन्ड्स वाटर मिलते जाएंगे. सो उसका हम यूज करते हैं एनर्जी कन्वर्जन के लिए, वो हम आगे देखेंगे. देन वाइंड एनर्जी तो सभी को पता है. हाइड्रोजन एनर्जी, वो भी आपको पता है, जो हाइड्रोजन फ्यूल्स रहते हैं बैटरीज वगैरह, ये होगा आपके हाइड्रोजन एनर्जी. देन बायोमास एनर्जी, वो भी आपको पता है. टाइडल एनर्जी, टाइडल एनर्जी वाज व्हाट? यस, किसी को पता है टाइडल एनर्जी? Energy that we obtain from the tides. Oh. Okay. Energy we are producing or getting from what? The tides of sea. जो waves आते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? Tidal energies. Okay. The next is the grades of energy. What are the different grades of energies that we are going to see? Then numerical on efficiency calculation of thermal power plant. So जो जित यहाँ पे जो पावर प्लांट है, थर्मल पावर प्लांट, उसके हम कुछ न्यूमेरिकल्स देखने वाले हैं. ओके, देन नेक्स्ट इज व्हाट? एनर्जी कन्वर्जन डिवाइसेस. नाउ एनर्जी कन्वर्जन डिवाइसेस में हमें क्या करना है? पंप स्टडी करना है.
कंप्रेसर स्टडी करना है, टर्बाइंस, वाइंड मिल्स, ओके, एंड देन सम सिंपल न्यूमेरिकल ऑन पावर एंड एफिशिएंसी कैलकुलेशन ऑफ दिस पंप, कंप्रेसर, टर्बाइंस एंड वाइंड मिल्स. ओके, सो हियर योर यूनिट इज डिवाइडेड इनटू दिस टू पार्ट्स. फर्स्ट वन इज व्हाट, एनर्जी सोर्सेस. इट मींस हाउ वी आर यूटिलाइजिंग दिस एनर्जी सोर्सेस. ये जो एनर्जी सोर्सेस है, ये एनर्जी सोर्सेस स्टूडेंट्स So yeah, let's see. These energy sources, okay. These energy sources are what? This unit is divided into basically two parts. First thing is what? Your energy sources, and second is energy conversion devices. Okay. In two basic parts, में इसको क्या किया गया है? Divide किया गया है. Okay. Now next, यहाँ पे जो हम topic cover करने वाले हैं, ये यहाँ पे मैंने लिखे हैं. Energy and power क्या है? देन कैटेगरी एनर्जी सोर्सेस क्या क्या है, थर्मल एनर्जी क्या है, उसका कन्वर्जन कैसे करते हैं, हाइड्रो पावर एनर्जी क्या है, उसका कन्वर्जन कैसे करते हैं हम इलेक्ट्रिसिटी में, न्यूक्लियर एनर्जी क्या है, उसका इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्जन कैसे करते हैं वो हम यहाँ पे देखेंगे. देन सोलर एनर्जी भी सेम, हाउ टू कन्वर्ट दैट सोलर एनर्जी इंटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी. जियो थर्मल एनर्जी भी सेम, हाउ टू कन्वर्ट जियो थर्मल एनर्जी इंटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी. देन हाउ वी कन्वर्ट वाइंड एनर्जी इंटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी. देन हाइड्रोजन एनर्जी, हियर वी आर सीइंग What is the use of hydrogen as a fuel? Okay, then hydrogen fuel cell line diagram and working principle of hydrogen energy or hydrogen fuel cells. Then biomass energy क्या है? उसका use कैसे करते हैं? What are the different type of biomass sources? वो हम देखेंगे. Okay, then tidal energy क्या है? Then how tidal energy gets converted into the electricity that we are going to see here. Grades of energy, high and low grades energies. Okay, now these are the energy conversion devices. पंप ये हम देखेंगे, कंप्रेसर, देन टर्बाइंस एंड वाइंड मिल्स. सो ये बेसिक टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है. अभी जो एनर्जी कन्वर्जन डिवाइसेस है, ये पार्ट्स आपका इसमें भी आता है प्रैक्टिकल सेशन में. सो जो प्रैक्टिकल सेशन स्टार्ट होंगे उसमें हम इसका पार्ट देखेंगे एनर्जी कन्वर्जन डिवाइसेस का. थ्योरी सेशन में हम क्या करेंगे, आपका सिर्फ पावर प्लांट्स देखेंगे. इट मीन्स हाउ दैट एनर्जी सोर्सेस वी आर कन्वर्टिंग इनटू द इलेक्ट्रिसिटी. ओके, नाउ लेट्स वी विल स्टार्ट विद अवर इंट्रोडक्शन. Now first, as our topic name is energy sources and its conversion. So first of all, tell me what is meant by the energy. Yes. Tell me what is meant by the energy. Okay, I think I have muted all of you. Yes, tell me what is meant by the energy. आपको जो कैपेसिटी चाहिए उसको हम क्या बोलते हैं, एनर्जी. इज इट, अगर आपको कोई भी काम करने के लिए जो आपके अंदर कैपेसिटी है उसको हम क्या बोलते हैं, एनर्जी. विदाउट एनर्जी यू कांट डू द वर्क. जब तक आपके अंदर एनर्जी नहीं रहेगी तब तक आप कोई भी काम नहीं कर सकते. इज इट, so if you have more energy you can do more work. अभी work हुआ ऐसा हम कैसे बोल सकते हैं, work हुआ ऐसा हम कब बोलेंगे, when there is displacement physically, when there is displacement and we do anything physically, that is known as work. Okay, मतलब मान लीजिएगा, लेट सपोज मान लीजिएगा कि मैंने क्या किया है, okay. Okay, मैंने क्या किया यहाँ पे जो है,
ओके सो लेट्स सी हियर, हम क्या बोलते हैं कि हमारे वर्क हुआ है, यहाँ पे देखिए आपका एक ऑब्जेक्ट है, ओके इट इज एट अ पॉइंट ए. नाउ व्हेन दिस ऑब्जेक्ट विल मूव फ्रॉम पॉइंट ए टू पॉइंट बी, सो हियर वी कैन से दैट वर्क इज डन, इज इट बराबर है का? यस सर. ओके नाउ लेट सपोज दिस ऑब्जेक्ट मूव्स बाय अ डिस्टेंस 2 meter in this direction. When this object moves from in this direction by a distance 2 meter, so it moves from point A to point B. Now abhi yahan pe dekhiye ki distance and displacement in dono mein farak hai. What is the distance, the difference between distance and displacement? Yes. Actual path travel and what is meant by displacement? The shortest distance point. Displacement is the shortest distance. Okay, so this is the shortest distance. Distance is what? Actual path. Okay. Traveled. Actual path traveled. And displacement is what? Shortest distance. Shortest distance between what? Initial and final point. Initial and final point. Is it? Now here, आप इस केस में मुझे बताइए कि डिस्टेंस कितना है और डिस्प्लेसमेंट कितना है. What distance it is covered? Both are two. It's 2 meter. इसने डिस्टेंस कितना कवर किया? 2 meter किया. And displacement भी किसका हुआ? कितना हुआ इसका? 2 meter. 2 meter. Okay. Now let's suppose this two object meter. firstly moves from point A to point B. Now it moves from point B to point C by a distance again 2 meter. Then what distance he has traveled? 4 meter. It travels what? This 2 meter and this 2 meter. It travels 4 meter. What is the displacement? 2 root 2. 2 root 2. Okay. Yes. So whatever be the this distance we have. Whatever be the distance we have, it is what? Shortest displacement, na? It is what? Shortest distance. Displacement is what? Shortest distance. Shorter distance kya rahega? Jab main dono ko connect karunga, ye rahega shortest distance. So ye aayega aapka under root what? 4 plus 4. Theek hai, whatever it may quantity. Now next, abhi let's suppose isne kya kiya? Third position C se, kaha pe aaya ye again? Position D pe aaya, fourth position. By a distance 2 meter, then what displacement he has, distance he has traveled? 6. Okay, this 2, again this 2, and this much 2 meter. So total distance he has traveled as a 6 meter. What displacement 2 meter. It's simply meter. The shorter distance between first point and last point. This is what? 2 meter. Displacement kitna hua iska? 2 meter hua. Now let's suppose again this point moves from point 4 point 1. It means it comes to its initial state. Then what distance he has traveled? 8 meter. It's 8 meter. It's 2 2 2 and 2. It's 8 meter. And what displacement he has done? Zero. It's simply 0 meter. ओके क्योंकि शॉर्टेड डिस्टेंस हमने फाइंड किया है. शॉर्टेड डिस्टेंस अभी जो वो जहां इनिशियल पोजीशन पे था वहीं पे ही वापस आ गया, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ इसका? 0 हुआ. अब मुझे बताइएगा कि अगर पॉइंट ए से बी तक जाता है तो आपका वर्क हुआ या नहीं हुआ? यस वर्क इज डन. व्हेन इट मूव्स फ्रॉम पॉइंट ए टू पॉइंट बी देन वर्क इज डन. नाउ
अगर पॉइंट ए से जाके बी तक, बी से जाके सी तक जाता है तो वर्क हुआ क्या? हुआ, यस, वर्क हुआ। ए से बी तक, बी से सी तक, सी से डी तक पॉइंट आता है तो वर्क हुआ? यस, मैंने वर्क कर दिया। नाउ अगर पॉइंट ए से जाके फिर वापस ए तक आता है तो वर्क हुआ क्या? नो, इज वर्क डन? नो सर, नो, यहाँ पे वर्क नहीं हुआ, क्योंकि वर्क क्या है? वर्क इज इक्वल टू व्हाट? व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर वर्क? फोर इंटू डिस्प्लेसमेंट। और लास्ट पोजीशन जो है, लास्ट केस में आपका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? जीरो। इसलिए आपका वर्क भी कितना हुआ? जीरो। ओके, सो द एनर्जी इज व्हाट? इट इज कैपेसिटी टू डू वर्क। मतलब ये वर्क करने के लिए आपको जो एक्सटर्नल एजेंसी लगने वाली है उसको हम क्या बोलते हैं? एनर्जी। अगर एनर्जी रहेगी तो ही वर्क होगा। सो द डेफिनेशन फॉर एनर्जी इज व्हाट? इट्स नथिंग बट व्हाट? कैपेसिटी टू डू वर्क। नाउ वी हैव डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एनर्जीज, इज इट? हमारे पास कौन से एनर्जीज हैं? इलेक्ट्रिकल एनर्जी है। ओके, इट्स या काइनेटिक एनर्जी इज देयर, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, देन केमिकल एनर्जीज, देन हीट एनर्जी, पोटेंशियल, काइनेटिक, थर्मल एनर्जी, थर्मल एनर्जी मींस हीट, ओके, न्यूक्लियर एनर्जी। सो दीज आर द डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एनर्जी, इज इट? नाउ यूनिट ऑफ एनर्जी, कैन एनीबडी टेल मी द यूनिट ऑफ एनर्जी? जूल। ओके, हाउ दिस जूल यूनिट, ओके, या हाउ दिस जूल यूनिट कम्स? सिंप्लीफिकेशन ऑफ जूल, कैन एनीबडी टेल मी व्हाट इज द सिंप्लीफिकेशन ऑफ जूल? न्यूटन इनटू मीटर। न्यूटन मीटर, न्यूटन न्यूटन मीटर। ओके, अभी ये न्यूटन मीटर कैसे आया? फोर्स यूनिट इज न्यूटन डिस्प्लेसमेंट। फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, इज इट? आपका एनर्जी क्या है? एनर्जी इज व्हाट? इट्स कैपेसिटी टू वर्क। ओके, तो मतलब वर्क का जो यूनिट आएगा वो यूनिट आपको किसका आएगा? एनर्जी का आएगा, इज इट? सो वर्क का यूनिट क्या रहेगा आपका? इट्स फॉर्मूला इज वर्क इन फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स का यूनिट क्या है? न्यूटन। डिस्प्लेसमेंट का मीटर। डिस्प्लेसमेंट हम मीटर में मेजर करते हैं एंड फोर्स हम न्यूटन में मेजर करते हैं। So, 1 joule is equal to what? 1 newton meter. Let's see here. 1 joule is equal to, okay, it is not mentioned here. Okay, so it's simplification. 1 joule is equal to 1 newton meter. Now, agar isko hum more simplify karna chahe, to kaise kar sakte hain? Newton ka simplification kya hai? What is the simplification of newton? Kilogram kg meter per second square. Kg meter per second square. Now let's see, mass is what? Kg. And what is the unit kg of acceleration? Kg. Meter square. Meter per second. Unit of acceleration. Meter per second square. Meter per second square. Acceleration ka unit kya hai? What is the unit of acceleration? meter per second square. It is not meter square per second square. Okay, acceleration kya hai? Meter per second square. Now how this comes meter square? Let's see, this is the simplification of newton only. So the unit is what? Newton meter. So iske liye kya hua? Jo aapka newton ka unit hai, newton ka
न्यूटन का क्या रहेगा ओनली केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये हुआ सिर्फ न्यूटन का, एंड मल्टीप्लाई बाय व्हाट दिस मीटर हियर। सो दोनों को अगर मैं ज्वाइन करूं तो क्या होगा आपका ये केजी मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर, इट मींस न्यूटन इनटू मीटर इज इक्वल टू व्हाट केजी मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर। सो हियर 1 जूल इज इक्वल टू व्हाट 1 केजी मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर, केजी मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर। नेक्स्ट, हम कैलोरीज में भी एनर्जी को मेजर कर सकते हैं, वी कैन मेजर द एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ कैलोरीज आल्सो, बरोबर है क्या? इज इट करेक्ट? ओ यस सर, यस सर, यस सर, यस सर, सर 4.8, यस, सो 1 कैलोरी इज इक्वल टू 4.184 जूल। सो ऑल ऑफ यू जस्ट कीप रिमेंबर दिस वन, 1 कैलोरी 4.84 जूल, ये आपको लगेगा, जस्ट कीप रिमेंबर दिस वन। Then 1 joule is equal to what? 0.0027778 watt hour. Okay, now what is meant by watt? Watt kiska unit hai? Watt is the unit of power. Power. Yes, watt is the unit of power. Power hum dekhenge aage. Next. Then also 1 joule is equal to 0.0094781 British thermal unit. It is also called as a BTU, British thermal unit. ना ये दोनों इतना याद रखने की आपको कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको मालूम होना चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पे दे दिए हैं ये दोनों भी। ओके, आल्सो दिस वन, हाँ ये आपको मे भी लगेगा BTU, आगे आप जैसे जैसे इंजीनियरिंग पढ़ते जाओगे वहां पे आपको ये लगेगा 1 BTU इज इक्वल टू 1055 जूल्स। ओके, 1 British थर्मल यूनिट इज इक्वल टू 1055 जूल्स, ये मे भी आपको आगे लगेगा। नाउ लेट्स मूव टूवर्ड्स द पावर, अभी हमने एनर्जी देखा, अभी हम क्या देखेंगे, पावर एनर्जी। ओके, दिस एनर्जी टॉपिक इज क्लियर टू यू, व्हाट इज मीन बाय एनर्जी? यस सर, इट इज सिंपली व्हाट द कैपेसिटी टू डू वर्क, मतलब कोई भी काम करने के लिए, मतलब किसी भी चीज को आगे पुश करने के लिए हमें जो एक्सटर्नल एजेंसी लगती है। ओके, हमें जो एक्सटर्नल एजेंसी लगेगी, एक्सटर्नल एजेंसी लगेगी, उसे मैं क्या बोलूंगा, एनर्जी। विदाउट एनर्जी आई कांट परफॉर्म अ वर्क, सो वर्क करने के लिए जो आपको कैपेसिटी लगेगी उसको हम एनर्जी बोलते हैं। नाउ हियर डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एनर्जीज, हियर लेट्स सी, साउंड एनर्जीज वी हैव आल्सो, हीट एनर्जी यहाँ पे है, ये आपकी लाइट एनर्जी हो गई, ये आपका न्यूक्लियर एनर्जी, एंड हियर इज द काइनेटिक एनर्जी, ये मूव हो रही है इसलिए इसको हम काइनेटिक एनर्जी बोलेंगे। सो आई थिंक एनर्जी टॉपिक इज क्लियर टू यू, ओके? Yes. यूनिट समझ में आया एनर्जी का, जूल कैसे आया? ओके, जूल कैसे मैंने आपको बताया, ये वर्क का यूनिट है। नाउ नेक्स्ट पावर, नाउ लेट्स सी पावर इज व्हाट, पावर इज डिफाइंड एज द रेट एट विच एनर्जी इज ट्रांसफर्ड और कन्वर्टेड और द रेट ऑफ डूइंग वर्क। ओके, कैन एनीवन इलैबोरेट दिस स्टेटमेंट, power is defined as the what, rate at which energy is transferred or converted or the rate of doing work. Yes, can anyone elaborate this one? Time taken work to do time. Yes, okay, you may batata work upon time taken. Yes, work upon time, upon time. Okay, it is in the mathematical form. Can anybody tell me the actual example? It is correct. Time taken to charge a mobile. Okay. Time taken to charge the mobile. Okay, ठीक है। अभी हम क्या? Okay, इसने अभी जो example लिया उसको ही मैं elaborate करता हूँ। ठीक है। Okay. अभी सभी के पास mobiles हैं। अभी किसी के पास fast chargers रहते हैं। Hardly 20 या 30 minutes के अंदर वो charge हो जाते हैं। ओके, किसी के पास कोई मोबाइल रहेगा वो क्या होगा आपका 20 मिनट्स से 30 मिनट तक क्या हो जाता है, फुल चार्ज हो जाता है। ओके, और जो कुछ प्रीवियस थे मोबाइल्स उसको क्या लगता था आपको, 2 या 3 घंटा लगता था उसको पूरा चार्ज होने में।
इज इट? सो अभी देखिए कि एक मोबाइल, ये मोबाइल चार्ज होने के लिए आपको कितना समय लगा, 20 मिनट, और ये दूसरा मोबाइल फुल चार्ज होने के लिए आपको कितना समय लगा, 2 या 3 घंटे। मतलब वो वर्क करने के लिए, आपको पूरा वर्क परफॉर्म करने के लिए कितना वक्त लगता है, उसको हम बोलते हैं पावर। मतलब अगर कम समय में पूरा वर्क होता है तो पावर क्या रहेगी आपकी, हाई रहेगी, कम। इज इट इनवर्सली प्रोपोर्शनल? इज इट? अगर आपको ज्यादा टाइम लगेगा कोई वर्क करने में, इफ टाइम इज मोर, टाइम इज हाई, देन पावर क्या है उसकी, लो, कम, लेस, लो, लो। ओके, समझ में आया सभी को पावर का मतलब क्या है? कि कोई भी वर्क पूरा करने के लिए जितना टाइम लगता है उसको हम पावर बोलते हैं। मतलब अगर कम समय में पूरा वर्क हुआ तो पावर ज्यादा है। अगर टाइम ज्यादा लग रहा है वही काम करने के लिए, टाइम अगर ज्यादा लग रहा है वही काम करने के लिए, तो उसकी पावर कम है। सो दैट इज द मीनिंग ऑफ दिस स्टेटमेंट। डिफाइन पावर इज डिफाइंड एज द व्हाट, रेट एट विच एनर्जी इज ट्रांसफर्ड और कन्वर्टेड और द रेट ऑफ डूइंग वर्क। मतलब एनर्जी ट्रांसफर होने में कितना वक्त आपको लग रहा है, या फिर एनर्जी कन्वर्ट होने के लिए कितना वक्त लग रहा है, उसको हम क्या बोलते हैं, पावर बोलते हैं। समझ में आया सभी को? यस सर। यस सर। नाउ हियर, या ओके, अभी लेट्स सी। यस सर। अगर आप ओके, या अभी पावर का देखिए, पावर का यूनिट क्या है, मैंने आपको पहले बताया कि पावर इज व्हाट, पावर इज वर्क अपॉन टाइम, इट्स जस्ट वर्क अपॉन टाइम। ये वर्क होने के लिए कितना टाइम लेता है इसको हम पावर बोलते हैं। अभी वर्क जो है, वर्क इन नथिंग बट एनर्जी, यूनिट ऑफ वर्क एंड एनर्जी इज द सेम। अभी वर्क का यूनिट क्या रहेगा आपका, जूल, इट्स जूल, ओके। एंड टाइम का क्या रहेगा आपका, सेकंड, इज इट? एंड जूल पर सेकंड को हम क्या बोलते हैं, वाट। जूल एंड सेकंड को हम बोलते हैं वाट, is it? Here, let us see. 1 watt is equal to 1 joule per second. अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है आपका, 1 joule per second. अभी मैंने 1 joule को जो यहाँ पे simplify किया है, this one. 1 joule is equal to what? kg meter square per second square. ये आपका सिर्फ joule का simplification हुआ. Again, here is what? Divided by second. So ये क्या हो जाएगा, अगेन सेकंड का एक ऐड हो जाएगा यहाँ पे, सेकंड स्क्वायर है तो यहाँ पे सेकंड क्यूब हो जाएगा। सो हियर 1 kg मीटर स्क्वायर पर सेकंड क्यूब। सो इट इज द सिंप्लीफिकेशन ऑफ योर वैट। समझ में आया सिंप्लीफिकेशन? किसी को कोई डाउट है? यस सर। ओके, अगर किसी को कोई डाउट रहा ना, यस ओके, अगर किसी को कोई डाउट रहा लेक्चर के बीच में तो आप मुझे पूछ सकते हैं। ऐसे चुप मत बैठो, आप यहाँ पे पढ़ने के लिए आए हो। अगर किसी को कोई भी डाउट रहा तो यू कैन आस्क मी द डाउट्स, ओके? सो जस्ट बॉदर्ड हाउ टू आस्क द डाउट्स, कोई भी रहा, कैसे भी रहा, यू कैन आस्क मी द डाउट्स। शायद आपकी वजह से दूसरे का भी डाउट क्लियर हो जाए। मतलब आपको जो डाउट है वही सेम दूसरे को भी हो सकता है, तो अगर आप पूछने की डेयरिंग करोगे तो दूसरे का भी डाउट आपकी वजह से क्लियर हो जाएगा। Okay, so I think this is clear to you. 1 watt is equal to 1 joule per second and 1 kg meter square per second. So just keep remember this. Na, yahan pe dono ek teen cover karke, yahan pe teen hai aur yahan pe do hai, dono difference hai. Power ka 1 hp bhi hai, isko hum horse power bolte hain. 1 hp means horse power. Now 1 hp is equal to 746 watt. You are not clearly audible. Okay, now am I audible? Audible, yes sir. Yes sir. Yes sir. Audible. Okay. Okay. So 1 hp. HP means is what? Horsepower. 1 horsepower is equal to what? 746 watt. Okay. Now 1 kilowatt is equal to what? 10^3 watt. ये आपने physics में सीखा है 12th में. And 1 megawatt. Megawatt is 10^6 watt. Okay. So ये हो गया आपका 1 hp. 746 watt. ये भी आपको ध्यान में रखना है, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ये भी आपको पूछा जा सकता है, ये तो नॉर्मल है। 1 kilowatt is equal to 10^3 watt and 1 megawatt is equal to 10^6
where this is the normal. Okay, so ye ho gaya aapka unit of power. I think power and energy both are clear to you. Samajh mein aaya sabhi ko iske units and definition? Okay. Yes, sir. Now next move towards the energy. Abhi, okay, as you are the ENTC and electrical student, okay, uske wajah se main aapko ek question poochta hu ki aapke ghar mein jo electricity bill aata hai uske unit consumptions kaise find out karte hai, pata hai? Per kilowatt. Yes, lekin kaise find out karte hai? You have consumed this much unit. Light bill kaise aata hai aapka, pata hai sir? Yes. 100 units गए क्या? अब उससे कम आए ना सर, तो 3 रुपए किलोवाट पर यूनिट पड़ता है सर. अरे वो तो ये हुआ आपका, क्या रुपीस कैसे लगाए ये आपने बताया, लेकिन हाउ कैलकुलेट? एक यूनिट आपने कंज्यूम किया है, 2 यूनिट कंज्यूम किया है, 10 यूनिट कंज्यूम किया है, ये आपको कैसे पता चलेगा? As a electrical and ENTC student, this should be known to you, huh? Yes, pata hai kisi ko? Okay, let's see here how we are calculating the energy consumption. Hum energy consumption kaise find out karte hain? Mano ki mere ghar mein kya hai? Ye bulb hai. Mere ghar mein kya hai? Ye bulb hai. Ye jo bulb hai, iska wattage kitna hai? Let's suppose 50 watt. ये बल्ब है मेरा 50 वाट का. आपके घर में क्या है? एक रेफ्रिजरेटर भी है. ओके, एक आपके घर में क्या रहेगा? रेफ्रिजरेटर भी रहेगा. इसका वोल्टेज कितना है? मान लीजिएगा आप 1000 वाट है. देन आपके घर में क्या है? एक इलेक्ट्रिक वाटर हीटर भी है, इलेक्ट्रिक वाटर हीटर भी है. इसका वोल्टेज कितना रहेगा? मान लीजिएगा 1000 फैराड. सिर्फ आपके घर में इतने इंस्ट्रूमेंट्स है, बाकी के नहीं है सर, मान लीजिएगा. तो अभी क्या है कि ये आपका जो बल्ब है, वो आपका बल्ब कितने घंटे तक जलता है? मान लीजिएगा मेरा बल्ब 10 घंटे तक जलता है. इज इट? मेरा बल्ब 10 घंटे तक चलता है. रेफ्रिजरेटर जो है मेरा, वो रेफ्रिजरेटर मेरा कितने घंटे तक चलता है? 24 घंटे तक वो चलता रहता है. वाटर हीटर जो है, वो वाटर हीटर कितना चलता रहेगा? मान लीजिएगा मेरा 1 घंटा वो चलता रहता है. समझ में आ रहा है आपको? यस सर. यस यस सर. बल्ब का वैटेज कितना है? 50 वाट. रेफ्रिजरेटर 1000 वाट का है, वाटर हीटर आपके 1500 वाट का है. बल्ब कितने घंटे तक जलता है दिन में? 10 घंटे तक. रेफ्रिजरेटर 24 घंटे तक, एंड वाटर हीटर 1 घंटे तक वो चलता रहता है. अभी आप सबको क्या करना है, देखिए ये जो बल्ब मेरा कितने घंटे तक जलता है? 10 घंटे तक जलता है. सो 10 घंटा मल्टीप्लाई बाय ये जो मेरा 50 वाट है, इस 50 वाट को मैं क्या करता हूँ? किलोवाट में कन्वर्ट करता हूँ. डिवाइडेड बाय 1000 किया. इज इट बराबर है? यस सर. डिवाइडेड बाय 1000 मींस इट कम्स इन व्हाट? किलोवाट. ये किलोवाट में आया. दिस इज व्हाट? टाइम प्लस ये मेरा कितने घंटे तक चलता है? 24 घंटे तक चलता है. मल्टीप्लाई में ये मेरा क्या है? 1000 वाट है. सो अगर मैं इसको किलोवाट में कन्वर्ट करूँ तो 1000 डिवाइडेड बाय 1000 ये आएगा मेरा किलोवाट में. इज इट? 1 किलोवाट प्लस सेम ये भी यही, ये 1 घंटे तक चलता है. सो 1 घंटा मल्टीप्लाई बाय कितना हुआ आपका? 1500 डिवाइडेड बाय 1000. मतलब ये सब को मैंने क्या कर लिया अभी यहाँ पे? किलोवाट में कन्वर्ट कर लिया. एंड इसको मैंने आवर्स में लिया. डोंट टेक इन मिनट्स, टेक इट इन टाइम इन आवर. अभी देखिए ये क्या आएगा आपका? 10 मल्टीप्लाई बाय हाउ मच दिस इज? 0.4. 50 डिवाइडेड बाय 1000. Yes, how much it is? 0.05. Yes. Yes, sir.
plus 24 by multiply what? 1000 by 1000 plus 1 into what? 1.5. अगर मैं इन सब को जोड़ लूं, इन सब को जोड़ लूं तो क्या आएगा ये मेरा 0.5 प्लस 24 प्लस व्हाट 1.5 इन सब को जोड़ने के बाद क्या आएगा मेरा 26 26 यूनिट्स मेरे कितने दिन में चलते हैं एक दिन में चलते हैं 26 यूनिट्स कितने दिन में चलते हैं मेरे एक दिन में चलते हैं 26 यूनिट्स मल्टीप्लाई बाय व्हाट 30 डेज ओके सो ऐसे आपके यूनिट कंजम्पशन कैलकुलेट किए जाते हैं ये आपके इंफॉर्मेशन के लिए है हाउ दिस 26 यूनिट्स कम्स दैट आई हैव एक्सप्लेन ओवर हियर समझ में आया कितने घंटे तक चलता है वो आपको क्या करना है सब डिफरेंस करना है और उसको किलोवाट में कन्वर्ट करना है हर एक इंस्ट्रूमेंट्स को ये मैंने सबको किलोवाट में कन्वर्ट कर लिया कितने घंटे तक चलता है उसको ऐड करते रहने का 26 और आपका फाइनली यूनिट्स कंजम्पशन आएगा सो जस्ट कीप रिमेंबर दिस वन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू यू नाउ नेक्स्ट मूव टुवर्ड्स आवर मेन टॉपिक टाइप्स ऑफ एनर्जी नाउ एनर्जी के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स है फर्स्ट वन जो है आपका रिन्यूएबल नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस इसको हम नॉन कन्वेंशनल बोलते हैं आशुतोष जस्ट म्यूट योरसेल्फ आशुतोष म्यूट योरसेल्फ सर आई एम म्यूटेड सर सो माय योर साउंड इज शेयरिंग हियर ओके So whose mic is on? Savale. So type of energies. Energy के दो type हैं. एक है आपके renewable, इसको हम non-conventional भी बोलते हैं. और दूसरे हैं non-renewable, इसको हम conventional भी बोलते हैं. अभी renewable के जो types हैं, इसमें कौन सी energy आती है? Yes, बता सकते हैं. रिन्यूएबल में कौन सी आएगी सोलर एनर्जी विंड पावर एनर्जी हाइड्रो पावर एनर्जी नॉन रिन्यूएबल में फॉसिल फ्यूल्स न्यूक्लियर रिन्यूएबल मतलब क्या इट कम्स फ्रॉम नेचुरल सोर्सेस रिन्यूएबल मीन्स इट कम्स फ्रॉम नेचुरल सोर्सेस एंड नॉन रिन्यूएबल मीन्स वॉट इट कम्स फ्रॉम वॉट रिसोर्सेज विच आर नॉट सस्टेनेबल मतलब वो कुछ साल के बाद क्या होने वाले हैं एंड होने वाली है खत्म होने वाली है ओके सो अभी देखिए कि रिन्यूएबल जो है इसमें हम क्या देखेंगे सोलार वाइंड हाइड्रो पावर जियोथर्मल ओसिन एंड बायोमास सो दीज आर द रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज इसको हम नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज भी कहते हैं एंड अगर नॉन रिन्यूएबल में देखा जाए तो नॉन रिन्यूएबल में आपका क्या है कोल पेट्रोल डीजल केरोसिन एलपीजी सीएनजी देन अर्थ मिनरल्स एंड ओर्स एंड न्यूक्लियर फ्यूल्स सो दीज आर कम्स अंडर व्हाट नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस Now, non-renewable sources अगर देते देखें तो इनका एडवांटेज क्या है ये non-renewable का एडवांटेज क्या है कि दीज आर लार्ज अमाउंट ऑफ पावर जनरेटेड एंड ईजी ट्रांसपोर्टेशन इससे हम क्या कर सकते हैं ज्यादा से ज्यादा पावर जनरेट कर सकते हैं वेयर एज बाई यूजिंग दिस रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज वी कांट जनरेट दैट मच पावर जितनी पावर हम यहाँ से जनरेट कर सकते हैं नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज से उतनी पावर हम नॉन रिन्यूएबल से जनरेट नहीं कर सकते ओके देन इसका डिसएडवांटेज क्या है सबसे बड़ा डिसएडवांटेज तो ये है कि इनकी वजह से ये क्या मतलब ये तो खत्म होने वाले हैं ये तो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है एंड दूसरी बात ये कि इनको यूज करने से पोल्यूशन भी होता है वेयर एज अगर आप इनको यूज करेंगे सोलार वाइंड हाइड्रो पावर जियोथर्मल ओसिन एंड बायोमास इनसे कोई पोल्यूशन आपको प्रोड्यूस नहीं होता है इज इट एम आई करेक्ट यस यस सर यस सर यस ओके या सो This is the type of energies.
नाउ अगर हम इसका डिफरेंशिएशन देखें कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेस एंड नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेस का, तो डिफरेंशिएशन देखिए कि क्या है. कन्वेंशनल एनर्जी सच एज थर्मल पावर फ्रॉम कोल, पेट्रोल एंड नेचुरल गैसेस, ये कन्वेंशनल हो गए सब आपके. ओके, आर टैप्ड एंड यूज अबंडेंटली एट प्रेजेंट, करंटली ये हम सबसे ज्यादा यूज कर रहे हैं. एंड नॉन कन्वेंशनल हम कम से कम यूज कर रहे हैं, सोलर एनर्जी, टाइडल एनर्जी हुआ या फिर जियोथर्मल एनर्जी हुआ. सो ये आप हम क्या कर रहे हैं, अभी कम से कम यूज कर रहे हैं. देन कन्वेंशनल सोर्सेज जो है, व्हाट देयर यूजेस आर प्रैक्टिस्ड फॉर द लॉन्ग टाइम, मतलब ये हम लॉन्ग टाइम के लिए यूज कर सकते हैं. एंड देयर नॉन कन्वेंशनल जो है, देयर यूजेस आर कंपैरेटिवली मोर रिसेंट, मतलब ये अब भी ज्यादा से ज्यादा यूज हो रहे हैं. ओके, ये अब भी ज्यादा से ज्यादा यूज हो रहे हैं. देन conventional sources except hydraulic power, the sources of thermal power, it is other conventional energies are non renewable in nature. agar hum hydro power chhod dein to baki ke sab kya hai, non renewable hai. coal, petrol, gas, ye sab kya hai, non renewable hai. and non conventional mein kya hai, ye wo hum last tak use kar sakte hain. okay, then except hydraulic power, the generation of I think it is visible to me. बाकी कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है क्या? नो सर, इट इज विजिबल आई थिंक. ओके, आई थिंक यू हैव सम नेटवर्क इशू, दैट्स व्हाई योर स्क्रीन इज नॉट विजिबल. ओके सर, सॉरी. मे बी यू हैव नेटवर्क इशू, सो दैट्स व्हाई इट इज नॉट विजिबल टू यू. ओके, हां, देन नेक्स्ट, अगर हम देखें कि अगर हाइड्रो पावर प्लांट छोड़ के बाकी के जो कुछ एनर्जी सोर्सेस हैं उससे हम पोल्यूशन प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन नॉन कन्वेंशनल में हम पोल्यूशन बिल्कुल भी प्रोड्यूस नहीं करते हैं. ओके, सो दिस इज द सम डिफरेंस बिटवीन व्हाट यूर कन्वेंशनल एंड नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेस. नाउ लेट्स सी, अभी हमने यहाँ पे तो देखा कि एनर्जी क्या है, एनर्जी सोर्सेस क्या है, उनका सम कुछ डेफिनेशन भी देखा, उनके टाइप्स भी देखे. अभी देखिए कि अकॉर्डिंग टू दिस एनर्जी सोर्सेस how the power plants are distributed, here types of power plants, what is the meaning of power plants? Yes, can anybody tell me what is the meaning of power plant? Iske andar iska meaning hai, plant matlab what generates the power, generating something. प्लांट से हम क्या करते हैं, कुछ ना कुछ जनरेट करते रहते हैं, आइदर वो फूड हो या फिर फ्यूल हो, कुछ भी हो प्लांट से. एंड पावर प्लांट्स मतलब जहां से हम क्या करेंगे, पावर जनरेट करेंगे. पावर इन द सेंस ऑफ व्हाट, पावर इन द फॉर्म ऑफ व्हाट, एनर्जी, इलेक्ट्रिसिटी, एनर्जी. ओके, पावर इन एनर्जी मींस which energy, it is light energy, electrical energy, chemical energy. Okay, here we are generating the power in the form of what, electrical, matlab hum yahan se electrical energy generate karne wale hain. abhi mujhe lagta hai ki aapne 12th tak sirf in power plants ka naam suna hoga ki ha isko thermal power plant kehte hain, isko hydro power plant kehte hain, isko wind power plant kehte hain, lekin how actually they are working ye aapko pata nahi hoga. इनका एक्चुअली वर्किंग कैसे चलता है, इज इट पता है क्या? ओके, दैट थिंग्स वी आर डिस्कसिंग लेटर. सो पहले तो हम टाइप्स ऑफ पावर प्लांट देखते हैं. फर्स्ट है आपका थर्मल और स्टीम पावर प्लांट. थर्मल और स्टीम बोथ आर द सेम, थर्मल और स्टीम पावर प्लांट. सेकंड है आपका हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट. थर्मल और स्टीम पावर प्लांट को हम फ्यूल क्या यूज करते हैं, विच फ्यूल्स यू आर यूजिंग इन थर्मल पावर प्लांट? Coal. Okay. Generally, we are using a coal. Here, generally, we are using what? Coal as a fuel. Tala Marathi madhe apan kay mhanto aushnik vij kendra, sahi mhanto. Barobar ka? It is also called as. Yes. Yes, sir. Okay. Steam power plant in Marathi called as aushnik vij kendra. Then next, thermal or steam power plant. उसके बाद है हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट. अभी हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट में फ्यूल कौन सा यूज होता है, व्हिच फ्यूल यू आर यूजिंग? वाटर. वाटर इज यूज्ड टू यूजिंग द स्पिन द टरबाइन. शेयर वाल यूजिंग द वाटर पावर. देन नेक्स्ट, न्यूक्लियर पावर प्लांट. यहां पे फ्यूल कौन सा यूज करते हैं हम?
Nuclear fission. Uranium. Okay. Uranium. Plutonium and radium. Is it? So these are the fuels we are using in nuclear power plant. Next, solar wind power plant. Yahan pe fuel kya hoga aapka? Sun energy. अभी ये जो दोनों है, यस यस, ये जो है ये दोनों क्या है? हाइब्रिड है. हाइब्रिड मींस व्हाट? कॉम्बिनेशन. ओके, हाइब्रिड मींस व्हाट? कॉम्बो. किसका कॉम्बो है? सोलर का एंड विंड का. ओके, सो यहाँ पे हम फ्यूल क्या यूज करने वाले हैं? सोलर एनर्जी एंड व्हाट? विंड एनर्जी. ये दो यूज करने वाले हैं, दोनों का कॉम्बिनेशन. ओके, नेक्स्ट, जियोथर्मल पावर प्लांट. अभी जियोथर्मल पावर प्लांट में आपका क्या रहेगा फ्यूल? यहाँ पे फ्यूल क्या रहेगा आपका? हॉट वाटर प्रेजेंट अंडर द इट्स क्रस्ट. हॉट वाटर पॉन्ड्स, सॉरी, अंडर अर्थ. ओके, देन नेक्स्ट, गैस टर्बाइन पावर प्लांट. अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे? गैस टर्बाइन पावर प्लांट में क्या करते हैं? हम गैस यूज करते हैं. अभी गैस कौन सा है, क्या है, वो हम आगे देखेंगे. ओके, यहाँ पे हम क्या करते हैं? गैस यूज करते हैं. देन डीजल पावर प्लांट. डीजल पावर प्लांट में हम क्या यूज करेंगे अभी फ्यूल? डीजल. आई थिंक डीजल पावर प्लांट आप सबने पता है और देखा भी है. यस, पता है क्या? आपके ऑफिस में या फिर घर में आप जो जनरेटर यूज करते हैं उसको हम डीजल पावर प्लांट कहते हैं. इज इट डीजी? यस सर. ओके, नाउ ओके, आई थिंक दिस क्लियर टू यू. थर्मल पावर प्लांट क्या है, हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट क्या है, न्यूक्लियर पावर प्लांट क्या है, देन आपका सोलर पॉइंट पावर प्लांट क्या है, जियोथर्मल क्या है, गैस टर्बाइन क्या है, डीजल पावर प्लांट क्या है. ओके, आई थिंक दिस इज क्लियर टू यू. समझ में आया सभी को? यस सर. यस सर. ओके, अब तक किसी को कोई डाउट है क्या? यस सर. किसी को कोई डाउट? नो सर. ओके, so I think okay, next is the in thermal power plant. Okay, that we will see in next lecture. अभी ये जो power plant start होंगे ये हम क्या करेंगे next lecture में देखेंगे. thermal power plant, then hydroelectric power plants, then your nuclear power plants.